चलाओ। बंद करो। बंद करो। रुक जाओ। रुक जाओ। बंद करो। रुको। चलाओ। बंद करो। बंद करो। रुक जाओ। रुक जाओ। बंद करो। रुको। बंद करो। बंद करो। रुक जाओ। रुक जाओ। बंद करो। रुको। हाँ हाँ स्क्रेपर है यहाँ स्क्रेपर है। हाँ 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 उसी रास्ते से आएगा ना वाला गेट पे ही एक पुराना स्क्रेपर भी है वो यूज उसको बाहर निकाल के ना अलग से बिल्कुल अलग से रखा मतलब जो अपना नया वाला स्क्रेपर है फोटो खींचने दो। फोटो खींचने दो। शुरुआत बहुत बढ़िया है। उधर दिखाना। यहाँ पे भी चल रहा है ना। और आगे दिखाओ। नेक्स्ट वाला दांत दिखाओ ना। नेक्स्ट वाला तो ठीक है इसमें एक होल्डर मिनट, टच करा दिए हैं। एक मिनट ये वाला ये है ना ये यही दो ही मार रहे हैं। इसमें मारो। इस पे उस पे मारो दोनों। हमारी पकड़ सही है। हमारा इनपुट और इंटरमीडिएट यही का पकड़े थे हमारी आउटपुट का कोई डाउट नहीं। शुरुआत बहुत बढ़िया है। उधर दिखाना। यहाँ पे भी चल रहा है ना। और आगे दिखाओ। नेक्स्ट वाला दांत दिखाओ ना। नेक्स्ट वाला तो ठीक है इसमें एक होल्डर मिनट, टच करा दिए हैं। एक मिनट ये वाला ये है ना ये यही दो ही मार रहे हैं। इसमें मारो। इस पे उस पे मारो दोनों। हमारी पकड़ सही है। हमारा इनपुट और इंटरमीडिएट यही का पकड़े थे हमारी आउटपुट का कोई डाउट नहीं। ये वाला लाओ कवर लाओ आराम से। तो पलट लेते गलत तरीके से पकड़े हम। आराम से। हाँ रोके तुम जाओ तो वाला सेंटर बनाओ और एक कान पकड़ लो। ऊपर पकड़ना चाहिए। यहाँ खाली जगह में पकड़ना चाहिए कान बहुत बढ़िया बराबर से। उठो तो प्लेट पे इधर रख दो साइड दो प्लेट दे दो सही थोड़ा सा इधर ठोको वो आ जाएगा बस ठीक है। प्लेट में लो। इसकी प्लेट वापस चलाओ। उल्टा चलाओ उल्टा उल्टा चलाइए। उसे बोलो चलाए। अरे चलाओ उल्टा चलाओ उल्टा चलाओ उल्टा। तुम लोग सब लोग एक साथ बोलोगे तो घबरा जाएगा। तो ठीक हो जाएगा। चलो उसे वापस कर दो। वापस चलाए। उल्टा चला दो उधर से बोलो वापस चलाए। उल्टा चला दो उल्टा चला उल्टा तेल भी नहीं पा रहा तो फिर तेल इतने तेल भी बता दो सारा किया तेल इतना ये वाला तेल का इसी का है। ठीक है साउंड खत्म हो गया। ठीक है हैं अब इसको बांध लो। ओके। अरे हल्का है हैं तो हमारा चलो वहाँ भी गिरा दिया हमें तो ठीक है तो बढ़िया बनाना चाहिए फिर ये टेम्पोररी बनेगा ऐसे ही बनेगा। इसको ऐसे पलटना। इसको ऐसे पलटो। हो गया सफाई हो गई। चलो रखो। लगा दो हमें रोकेंगे तो होगा।
पैर हटाना है, पैर हटाओ और इधर करो। सेंटर बन गया, सेंटर बन गया। दोनों तरफ से प्लेट लगा दो। ठीक है, लगा दिए, सेंटर बन गया। हाँ ठीक है। चलो ठीक है, वो प्लेट में थोड़ा उधर प्लेट आ जाएगा आ जाएगा। थोड़ा सा गए तो चलो बन जाएगा। अच्छा ये प्लेट उधर लगाओ, ये हमें लो। ओहो हॉल टाइट करिया कुलता को से उठैया करो। कपड़ा में के हाथ में या छोटा दे ना है, हाथ में डाला नहीं छूटता, हाथ से ना छूटा डीजल में ना छूट जल्दी तो खचनिया खच्चा से ना खून है। हेलो भगवान जान उल्टे जाते आवाज आ रही है, जो पहले आने के कारण हाल डिफरेंस दी जाती है। बोल देना यार, ना बोल जो कहा लगा तो हम बोल देंगे है ना उतारेंगे। हेलो, हाँ हाँ हाँ, ठीक है सही करेंगे ये कनेक्शन को कम लगे पैसे भी काट दिए और सामान भी नहीं दिया। इसको बीच में पलटो, जो वो मेन होल का जगह खुला है वहाँ हाथ लगाओ। हाँ मेन होल का जहाँ हाथ खुला। हाँ चलो, मेन होल पे हाथ लगा लो। हाँ बस, अब ये बैलेंस बन जाएगा। चलो सही हो गया, साइड में ला लो, बोल डालो, बोल डालो, डाबल है, मारो। इधर ऐसे ही है, ऐसे ही है, ऐसे ही है। साइड देखो। हाँ चलो बोल डालो। बोल्ट गर्म हो गए हैं धूप में। कहाँ काम है?